बिहार की मिट्टी में बसते हैं लोकगीत जो हर खुशी के मौके पर गूंजते हैं। ऐसी ही एक शादी के माहौल में एक छोटी सी बच्ची को संगीत से प्यार हो गया। अपनी दादी का हाथ थामे वह हर फंक्शन में घूमती और जब भी गाने लगती उसकी मासूम आवाज़ ढोल शहनाई के बीच एक अलग ही रंग भर देती। समय बीता और उसके सुर और निखरने लगे। अब जब भी वह किसी शादी में जाती लोग उसकी आवाज़ का बेसब्री से इंतज़ार करते। उसकी मधुर गायकी हर शादी में रौनक भर देती और इसी सफ़र में उसकी गायकी पे मोहित हो उसे जीवन साथी मिला। जल्दी ही उसकी शादी हो गई और फिर वह माँ भी बन गई। एक बड़े बिहारी संयुक्त परिवार में जिम्मेदारियां बढ़ती गईं, लेकिन संगीत उसका सहारा बना रहा। जब भी वह गाती मानो सारी थकान मिट जाती। शादी हो या कोई त्यौहार, उसकी आवाज़ ही हर खुशी की जान बन गई। वक्त के साथ बच्चे बड़े हो गए और वह नानी बन गई। उसके पति भी अब रिटायर हो चुके थे। उन्होंने सोचा कि अब जिंदगी शांति से गुजारेंगे, परिवार के साथ, संगीत के साथ। लेकिन किस्मत को कुछ और ही मंजूर था। उन्होंने अपनी जीवन साथी को ही खो दिया। जो घर कभी हंसी, खुशी और संगीत से गूंजता था, अब वहाँ सन्नाटा था। उन्होंने गाना भी छोड़ दिया। लेकिन उनके बच्चों से माँ की उदासी देखी नहीं जा रही थी और उन्हें समझ नहीं आ रहा था कि पापा को दिया वादा कि मेरे जाने के बाद माँ को किसी बात की कमी ना हो, वो कैसे पूरा करे। उन्हें पता था कि संगीत ही उसकी असली खुशी है और जब उन्होंने माँ को दुर्गा पूजा में फिर से गाते हुए देखा तो उनके मन में एक विचार आया और यहीं से शुरुआत हुई शोभा गीत की। एक नई शुरुआत, एक नया सपना, जहां उनकी आवाज़ अब घर की चार दीवारियों से निकलकर पूरी दुनिया तक पहुंचेगी। एक नई सुबह, नए सपनों और नई खोज की, क्योंकि ज़िंदगी रिटायरमेंट के बाद फिर से भी शुरू की जा सकती है।